तोता। आज मैं हूँ मम्मी तोता। मैं आज गेम खेल रही हूँ तोता का। आपको वो गेम खेलने तोता, मम्मी तोता, डैडी तोता, डैडी वो वाला गेम खेलोगे? हाँ, मुझे खेलना है। ठीक है, खेलते हैं। मैं हूँ मम्मी तोता, तुम हो डैडी तोता। मम्मी तोता जा रही है कहीं। डैडी तोता मुझे धीमा जाने वाले। ओके, तुम्हें कहाँ जाना है? मुझे कपड़े जाना है। अब मैं किसी चले जाती हूँ। पहले चले जाओगे, फिर उड़ के चले जाओगे, उड़ के। ओके, फिर वो ऐसे जाने लगती थी। मुझे सॉन्ग का बैग दे दोगे? फिर वो सारा सॉन्ग ले रही थी। फिर वो घर आ जाती। फिर वो अपना खाना डैडी के लिए बना दी थी। उसके खाम पे खुशबू आने लगी थी। वो क्या मम्मी की मेरी बहन लाया। अम्मी खाना छुट्टी। वाह, थैंक यू मम्मी। वाह मम्मी तोता। ओके डैडी तोता, जल्दी से खा लो। ओके, खा लो। वेरी गुड। अब जा दो। पता है, मैंने तुम्हें पढ़ना चाहिए। ओके, सब्सक्राइब करो, वीडियो चैनल करो और बाय करो। बाय।